Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum viewers. In this lecture we will discuss nature of political science. इल्म सियासत की नोयत। इल्म सियासत बुनियादी तौर पर वो इल्म है जो रियासत की खसूसियत और हुकूमत के असूलों से बहस करता है। ये एक अहम इल्म है जो इंसानी ज़िंदगी के अहम तरीन इदारे यानी रियासत से मुतल्लिक है। इन तमाम इदारों का मुताला इस इल्म में किया जाता है जो किसी न किसी तौर रियासत से रब्त व ज़ब्त रखते हों। यूँ इल्म सियासत इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं का मुताला समझा जाता है। मजहब, माशियात, सकाफत, इमरानियात और शहरियत को इल्म सियासत के अहम मौज़ूआत मुसव्वर किया जाता है क्योंकि ये रियासत की कारकर्दगी पर असरअंदाज होते हैं। जदीद दौर में स्पेशलाइजेशन पर जोर दिया जा रहा है। इल्म सियासत को भी एक मुंज़बित इल्म का दर्जा दिया जाता है। दीगर उलूम की तरह इल्म सियासत की भी नई समतें मुतय्यन की जा रही हैं। इस इल्म की रवायती नोयत महज रियासत और हुकूमत तक महदूद थी। जदीद रुझानात के मुताबिक ज़्यादा ज़ोर पार के हसूल के लिए अफराद और जमातों की कोशिशों को खुसूसी तौर पर मौज़ूए बहस बनाया जा रहा है। यही वजह है कि लास्वेल और किपलान जैसे मुसन्निफ़ीन इल्म सियासत को स्टडी ऑफ शेपिंग एंड शेयरिंग ऑफ पावर कहते हैं। आज तक किसी सियासी सरगर्मियों, सियासी अमल और सियासी कुव्वत के हवाले से इल्म सियासत को पढ़ा गया है। मुतहरिकात डायनेमिक्स की बुनियाद पर इल्म सियासत के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर किया जाता रहा है। राय आमा और फिशारी गिरोह सियासी जमातों का मुताला अहम तरीन नोयत का हामिल रहा है। रवायती इदारों से कहीं ज़्यादा जोर इन जदीद इदारों की तश्कील पर दिया जाता है।